وبما أني قادري أقول أقول أدرك عبدك جيلاني أدرك عبدك جيلاني. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم أبدا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وبقى الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين المكين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. غوثي أعظم لمن يبي سرطا ما مدده قبل أيدي مدده شخب أيدي ما مدده انتظار كرمي تسمن عين راي خدا جيو خدا بينو خدا دا مدده درو شريف. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعافظ الرجان وشفاها मैं कोशिश करूंगा कि इस मुख्तसर वक्त में जो वक्त मुकर्रर है उस वक्त में मैं आपको कुछ अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम, उसके रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पैगाम आपको पहुंचा दूं। इसीलिए मैंने आज तिलावत के लिए आयत करीमा का एक जुज इस वक्त की नसीहत के लिए मुंतखब किया। यूं तो कुरान करीम का हर हर्फ मुंतखब है और वो उसका कलाम है कि जिसके कलाम में किसी को कोई कलाम हो ही नहीं सकता, शक और शुबे की गुंजाइश हो ही नहीं सकती, और उसका हर कलाम और हर पयाम हर कौल हमारे लिए दर्स हयात है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमको इस आयत करीमा में एक दर्स जिंदगी दिया है जो हमारी पूरी जिंदगी पर मुहित है। एक फर्द की जिंदगी के तमाम गोशों का भी इहाता करता है वो पयाम, और एक फर्द को दूसरे फर्द से जो ताल्लुक है तो उसका भी इहाता करता है, यानी पूरी कम्युनिटी और पूरे समाज मुस्लिम मुआशरा। एक मुस्लिम मुआशरा कैसा होना चाहिए और मुस्लिम मुआशरे की आपस में क्या जिम्मेदारी है वो भी हमको बताता है। कुरान करीम का इरशाद ये है कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला तुमको हुक्म देता है ऐ लोगों के तुम अमानतें उन लोगों के सुपुर्द करो जो उन अमानतों के अहल हैं, उन अमानतों के मुस्तहिक हैं, उन अमानतों के मालिक हैं, उनको अमानतें सुपुर्द करो। अमानत हर वो चीज जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बंदे को मुकल्लफ किया है कि वो उसकी हिफाजत करे, वो हर वो चीज जो है वो अमानत है। अमानत जो है माल में भी होती है। हमने आपको माल दिया कि आप ये हमारा माल रखिए, तो ये आप के पास हमारी अमानत है और आपकी ये जिम्मेदारी है अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से कि आप इस अमानत को महफूज रखें और उसको जू का तू बाकी रखें, उसके अंदर कोई चेंज नहीं करें, उसकी हिफाजत करें। और फिर जब अमानत देने वाला जो है जब उसको मांगे तो आप उसको वापस। ये एक अमानत का वो मफहूम है जो आम तौर से जो है पब्लिकली जो है इसको आम पब्लिक समझती है, लेकिन अमानत जो है वो हर चीज में है,
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کا قول ہے کہ امانت ہر شے میں لازم ہے، امانت کا لحاظ، یہاں تک کہ طہارت میں، پاکی میں اور غسل جنابت میں بھی امانت کا لحاظ جو ہے وہ لازم ہے، اور امانت جو ہے آدمی کو اپنے دین اور اپنے دنیا کے تمام معاملات میں جو ہے امانت کا لحاظ لازم ہے، یعنی جو جن چیزوں کی اس کو حفاظت کا حکم دیا گیا ہے ان چیزوں کی وہ حفاظت کرے، اور یہاں تک کہ علماء یہ فرماتے ہیں کہ امانت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے جسم میں جو اعضاء رکھے ہیں اور ہمارے جسم میں جو پاورز اللہ تبارک و تعالی نے جو ہم کو پاورز پرووائڈ کیے ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی ان پرووائڈڈ پاورز میں جو اللہ کی دی ہوئی طاقتیں ہیں ان میں بھی جو ہے آدمی کو امانت کا لحاظ ضروری ہے، یعنی مطلب یہ ہے کہ آنکھ کی امانت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جس چیز کو دیکھنے کا حکم دیا ہے اس کو دیکھو، اور آنکھ کو جس چیز کو دیکھنے سے منع کیا ہے آدمی اس چیز کو نہ دیکھے، کان کی امانت یہ ہے کہ جو بات سننے کا حکم اللہ نے دیا ہے اس کو سنے، اور جو بات اللہ نے جس بات کو سننے سے منع فرمایا ہے اس سے جو ہے وہ باز رہے، ہاتھ کی امانت یہ ہے کہ جو کام کرنے کا حکم اللہ نے دیا ہے وہ آدمی اس ہاتھ سے جو ہے وہ کام کرے، اور جس سے منع فرمایا ہے آدمی جو ہے اپنے ہاتھ کو اس سے بچائے، پیر کی امانت یہ ہے کہ جہاں پر اللہ نے حکم دیا ہے جانے کا وہاں پر جائے، اور جہاں پر اللہ نے حکم دیا ہے نہ جانے کا وہاں پر ہمارا پیر نہ جائے، اسی طریقے سے جو ہے زبان کی امانت یہ ہے کہ جو بات کہنے کا حکم دیا ہے وہ کرے وہ کہے، اور جس بات کو کہنے سے منع فرمایا ہے وہ نہ کہے، جس بات کو جس چیز کو چکھنے کا حکم دیا ہے اس کو چکھے کھائے، اور جس چیز کو چکھنے سے جو ہے اللہ نے منع کیا ہے اس کو نہ چکھے اس سے دور رہے، ناک کی امانت یہ ہے کہ جس چیز کو سونگنے کا اسمیل کرنے کا حکم دیا ہے اس کو جو ہے وہ اسمیل کرے سونگے، اور جس چیز کو سونگنے سے منع کیا ہے اس کو نہ سونگے، آدمی کے پورے جسم میں جو ہے اس امانت کا حکم جو ہے اللہ تبارک و تعالی کا لاگو ہے، اور امانت جو ہے اس کے تین گوشے ہیں، ایک تو بندے کا جو معاملہ رب کے ساتھ ہے اس میں بھی اس کو امانت کا لحاظ ضروری ہے، ایک بندے کا معاملہ جو اپنے نفس کے ساتھ ہے اس میں بھی امانت کا لحاظ ضروری ہے، اور ایک بندے کا معاملہ جو بندوں کے ساتھ میں ہے اس میں بھی امانت کا لحاظ ضروری ہے، اسی امانت میں سے یہ ہے کہ بندہ جو ہے دوسرے بندے کو بھلائی کا حکم دے اور برائی سے اس کو روکے، یعنی امر بالمعروف بھلائی کا حکم دینا ونہی عن المنکر اور برائی سے روکنا یہ بھی جو ہے وہ امانت کے قبیل سے ہے، تو جب مسلمان جو ہے کسی بندے کو بھلائی کا حکم دیتا ہے تو یہ نہیں ہے کہ وہ حکم جو ہے اس کا حکم ہے بلکہ وہ رب کی، اس کے رسول کی، اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی اور دین کی اور جو اس کے بزرگ ہیں اس کے اوپر صحابہ کی، اہل بیت کرام کی، بزرگان دین کی ایک امانت جو اس کے پاس ہے اس کے لیے وہ اس بندے کو وہ سونپتا ہے، یہ ہر شخص کو سوچنا چاہیے، اور جب وہ کسی بات سے منع کرتا ہے تو گویا کہ اس کے پاس جو اللہ اور رسول کی بزرگان دین کی امانت ہے تو وہ اس کو جو ہے اس کو وہ سونپتا ہے، تو اسی طریقے سے جو ہے آدمی اگر جو ہے امانت کا لحاظ کر لے تو یہ معاشرہ پوری ہول مسلم کمیونٹی جو ہے یہ مطلب یہ ہے کہ سدھر سکتی ہے اور سنور سکتی ہے، اور کیسی ہو سکتی ہے، آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارا حال جو ہے سب سے برا حال ہے، ہماری اچھی باتیں جو ہیں وہ یورپینز نے، انگریزوں نے،
हिंदुओं ने, यहूदियों ने, नसरानियों ने जो है हमारी अच्छी बातों को जो है हमसे सीख लिया और हमने उनकी बुरी बातों को जो है उनसे ले लिया। अगर हम अब इस अमानत का लिहाज रखें जिस अमानत की हिफाजत का अल्लाह ने हमको दिया है, तो हम जो है एक मिसाली कौम और एक पियरलेस कौम, एक यूनिक कौम और एक जो है मिसाली कौम जो है हम दुनिया के सामने हो सकते हैं कि दुनिया जो है हमारा चेहरा देखेगी, हमारे उठने को देखेगी, हमारे बैठने को देखेगी, हमारे बिहेवियर्स को देखेगी, तो दुनिया जो है हमको देख करके जो है वह सुधरेगी। तो ये जो है अल्लाह तबारक व तआला का पैगाम है। और अमानत का मतलब ये भी है कि आपके पास अगर किसी का राज है तो उस राज की हिफाजत करें, आपके पास अगर किसी का राज है तो उस राज की हिफाजत करें, यानी बंदा दूसरे बंदे की के राज की हिफाजत करे। और ये भी है कि अल्लाह रसूल का अगर कोई राज आपके पास है तो आप जो है उस राज की हिफाजत करें, यानी मतलब ये है कि जो लोग जो है उस राज को जानने के अहल नहीं है आप वो राज उनको न बताएं, बल्कि आपकी ये भी जिम्मेदारी है कि आपका जो अपना राज है, शरीयत आपको जो है एडवाइस करती है बल्कि आपको आर्डर करती है कि आप अपना राज जो है वो ऐसे लोगों को न बताएं कि उनको राज बताने से जो है आपको नुकसान पहुंचे। इसीलिए जो है शरीयत में जो है ये फरमाया कि अमरुहुम शूरा बैनहुम, ये मुसलमान जमात जो है वो जमात है कि इनका मशवरा जो, इनका मामला जो है वो ये है कि इनका मामला, हर मामला जो है वो आपस के मशवरे से तय होता है। मुसलमान की शान नहीं है कि दूसरे गैर मुस्लिम से वो मशवरा करे, मुसलमान की शान ये नहीं है कि गैर मुस्लिम को अपना राज बताए, मुसलमान की शान नहीं है कि गैर मुस्लिम को अपना राजदार बताए बनाए, बल्कि मुसलमान की शान ये है कि मुसलमान मुसलमान से मशवरा करे, मुसलमान मुसलमान को अपना राज बताए और मुसलमान मुसलमान को अपना राजदार बनाए। और मुसलमान जो है हर छोटे से छोटे मामले में, बड़े से बड़े मामले में, दीन के मामले में, दुनिया के मामले में मुसलमान जो है मुसलमान से इन टच रहे, ये मुसलमान की शान नहीं है कि अपने जो है मामलात में जो है वो दूसरों को दखील करे। अगर यही तो बड़ी बात है कि आज जो कौम मुस्लिम को नुकसान पहुंच रहा है वो बात क्या है, वो बात यह है कि मुसलमान ने जो है गैर मुस्लिमों को अपना राजदार बना लिया है, गैर मुस्लिमों को अपनी जो है कम्युनिटी में मिला लिया है, और गैर मुस्लिमों ने जो है मिलकर के जो है काउंसिल बना ली है, कम्युनिटी बना ली है, या कोई जो है उन्होंने जो है कोई कमेटी बना ली है कि उसके अंदर मुस्लिम भी शामिल है, गैर मुस्लिम भी शामिल है। ये कुरान अजीम का मंशा नहीं है, ये जो है अमानत को अहले अमानत के पास सौंपने का जो हुक्म है उसके बिल्कुल खिलाफ है, बल्कि कुरान अजीम का मंशा ये है कि मुसलमान जो है मुसलमान को राजदार बनाए और मुसलमान मुसलमान से अपना राज कहे, मुसलमान दूसरे को अपना राज जो है वो न पहुंचाए। आज जो कौम मुस्लिम को नुकसान पहुंच रहा है वो इसी वजह से पहुंच रहा है कि कौम मुस्लिम को जो अमानत अल्लाह तबारक व तआला ने सौंपी है उस अमानत का कौम मुस्लिम जो है लिहाज नहीं कर रही है, और उस अमानत को पहुंचाने में जो है वो, उसके अदा करने में जो है वो कोताही से काम ले रही है, इसलिए जो है कौम मुस्लिम को जो है इसका नुकसान पहुंच रहा है। मेरे सरकार अब्द करार जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने सच्ची खबर दी, और कैसी खबर दी, सुभान अल्लाह, ये वहाबी का दीन होगा कि जिसके दीन में जो है नबी को जो है पीछे की खबर नहीं होगी, दीवार के पीछे का हाल नहीं मालूम होगा, लेकिन मेरा रसूल, सुन्नी का रसूल, मोमिन का रसूल, कुरान का रसूल, हदीस का रसूल, सहाबा का रसूल वो है अल्लाह अकबर जो हजारों बरस पहले जो है अपनी जो है मदीने शरीफ पे जो है बैठ करके जो है ऐसे देख रहा है कि गोया के जो है
पूरी वर्ल्ड जो है एज ए ग्रेस उसके सामने आ गया, पूरी दुनिया को वह देख रहा है। वो फरमा रहे हैं अव्वल मा युरफ़ मिन हाज़िहिल उम्मत अल अमाना व आख़िर मा यफ़्तस्ला व सयुसल्ली क़ौम ला दीन लहुम। सबसे पहली चीज जो इस उम्मत से उठ जाएगी वो अमानत होगी, और सबसे बाद में जो बाकी रहने वाली चीज होगी वो नमाज होगी। यानी नमाज जो है बज़ाहिर जो है देखा जाएगा कि नमाज बाकी रह गई है, सूरत नमाज बाकी रह जाएगी, हकीकत नमाज जो है वो बाकी नहीं रहेगी। क्यों? इसलिए कि अमानत लोग खो देंगे, अमानत जो है लोग खो देंगे, और अमानत का खोना जो है वो दीन का खोना है। मेरे सरकार से एक हदीस मरवी है, एक सहाबी ने कहा कि सरकार ने हमको जब भी खुतबा दिया तो कम ऐसा हुआ कि सरकार ने ये ना कहा हो कि ला ईमाना लिमन ला अमानत अला अला ला ईमान लिमन ला अमानत अला अला ला ईमान लिमन ला अमानत अला अला ला ईमान लिमन ला अमानत अला वला दीन लिमन ला अजला। सुन लो कि ईमान उसका नहीं है जिसके पास अमानत है, सुन लो अहद उसका नहीं है जिसके पास जो है दीन नहीं है। तो अल्लाह की तरफ से जो अहद है हिफाजत का, तुम उसकी अमानत की हिफाजत करोगे तो अल्लाह की तरफ से जो है उसके जिम्मे करम पर है कि तुम्हारे दीन की हिफाजत करेगा, तुम्हारी हिफाजत करेगा। और अगर तुम उसकी अमानत जो है खो दोगे तो अल्लाह के लिए जो है ऐसी कौम के लिए कोई अहद नहीं है, न दुनिया में तुम्हारी हिफाजत होगी, और अगर माज़ल्लाह रब्बिल आलमीन किसी और हालत पर मरे तो आखिरत का हाल तो जो है उससे भी बुरा है। तो ईमान जो है अमानत का इसकी हिफाजत करना जो है ये ईमान का जो है बहुत बड़ा जुज है, और अमानत जो है एक माना में जो है वो ईमान ही है, और कलमा तैयबा भी जो है वो अमानत है। अब बहुत से लोग ऐसे हैं कि कलमा तैयबा तो पढ़ते हैं लेकिन कलमा तैयबा पढ़ने के साथ साथ जो है जो कलमा तैयबा का मफहूम है वो उस मफहूम को जो है अदा नहीं करते हैं, और कलमा तैयबा पढ़ते हैं और जो या कि वो समझ करके नहीं पढ़ते हैं। कलमा पढ़ता है रसूल का लेकिन कहता है कि हम जैसे हैं, कलमा पढ़ता है रसूल का लेकिन कहता है कि ये कुछ नहीं कर सकते, इनको कोई इख्तियार नहीं। कलमा पढ़ता है रसूल का लेकिन कहता है कि ये कुछ नहीं जानते, तो फिर कलमा पढ़ना जो है ये किस काम का है? कलमा हमको बताता है कि जिसका हम कलमा पढ़ रहे हैं वो हमारा हाकिम है, रसूल तो अब इंसान तो है लेकिन ऐसा इंसान है कि उस जैसा कोई इंसान नहीं है, वो हमारा हाकिम है। कलमा पढ़ते हैं हम रसूल का तो कलमा हमको ये बताता है कि वो ऐसा जानने वाला है कि वो खुदा के राज को जानता है, और खुदा के राज को उसने हम तक पहुंचाया है जान करके। और कलमा हमने रसूल का पढ़ा तो हम ये जानते हैं कि वो हमारा जो है ऐसा हाकिम है कि रसूलों का भी हाकिम है, नबियों का भी हाकिम है, उनकी उम्मतों का भी हाकिम है, हमारा भी हाकिम है, और कयामत तक जो है हुक्म उसी का चलने वाला है। अब उस हाकिम ने जो है हमको मना किया कि गैर मुस्लिमों को राजदार मत बनाओ, गैर मुस्लिमों से मत मिलो, तो अब जो है वो कहीं जो है किसी भी नाम से जो है कोई काउंसिल बने जिसमें गैर मुस्लिमों को जो है शरीक किया जाए वो खुदा के और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ है। आला हजरत ने जो है इसीलिए जो है नदवे का रद्द किया था, हुजूर के जमाने में भी जो है नदवा था, हुजूर के जमाने में जब हुजूर तशरीफ फरमाते तो भी नदवा था। तो नदवे का क्या काम था? नदवे का काम यह था कंस्पायरेसी अगेंस्ट मुस्लिम, उसका क्या काम था? कंस्पायरेसी अगेंस्ट मुस्लिम, मुसलमानों के खिलाफ जो है साजिश करना और रसूल के खिलाफ साजिश करना। उस जमाने के नदवे वाले जो है क्या सोचते थे? रसूल को कत्ल कर दो माज़ल्लाह, रसूल के दीन को जो है बर्बाद कर दो माज़ल्लाह, रसूल को कैद कर दो माज़ल्लाह, रसूल को उनके घर से निकाल दो, उनके शहर से निकाल दो। ये सब कुरान करीम के बारे में, कुरान करीम में उनकी साजिशों का अल्लाह तबारक तआला ने जिक्र किया। तो उस जमाने में जो नदवा था वो भी रसूल के खिलाफ जो है साजिश करता था, अब इस जमाने का नदवा जो है उसने भी जो है रसूल के दीन के खिलाफ ये साजिश की, और उसने नारा लगाया कि हर कलमा गो मुसलमान है,
मैं कहता हूँ कि हर कलमा वो मुसलमान है, ये बात जो है अपने इतलाक पर एब्सोल्युटली जो है ये बात सही नहीं है। वो कलमा वो मुसलमान है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला को गायब दा समझता है, जो उनको अपना हाकिम समझता है, जो उनके पूरे दीन पर ईमान रखता है, वो कलमा वो मुसलमान है। और वो कलमा वो मुसलमान नहीं है कि कलमा तो पढ़ता है लेकिन रसूल के दीन के खिलाफ कंस्पिरेसी करता है। इसके मिज़दाक जो है वहाबी है, ये रसूल के दीन के खिलाफ जो है कंस्पायरेसी करते हैं, मुनाफिकीन की बोली बोलते हैं, कहते हैं कि रसूल को गैब की खबर नहीं। इसके मिज़दाक राफिज़ी हैं कि वो सहाबा को जो है गाली देते हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम के दीन की जो है का मजाक उड़ाते हैं और हुजूर के दीन के जरूरियात के मुनकिर हैं। और इसके मिज़दाक जो है सुन्नी के अलावा जो है हर बद मजहब जो है इसका मिज़दाक है। तो मेरे रसूल का हुक्म यह है कि सुन्नी आपस में मशवरा करे, सुन्नी से मुत्तहिद रहे। तो उस जमाने का नदवा जो है रसूल के खिलाफ कंस्पायरेसी करता था, इस जमाने का नदवा जो है वो भी रसूल के दीन के खिलाफ कंस्पायरेसी करता है। अब नदवे का नाम चाहे बदल जाए लेकिन उसका अगर जो है मकसद और उसका पर्पज और उसका मोटो जो है अगर एक है कि सुन्नी और गैर सुन्नी को जो है इकट्ठा करके माअज़ अल्लाह रब्बिल आलमीन दीन के प्रिंसिपल्स को जो है बिल्कुल जो है बदल देना, तो ये जो है ये भी जो है एक नदवा है और ये भी नदवे का एक नया रूप है। मैं कहना चाहता हूँ कि इस जमाने में जो है बंबई में उलमा काउंसिल बने या पाकिस्तान में जमहूरी मिल्ली काउंसिल जो है ये इज्तिमाई जिद्दैन है। एक तरफ जमहूरी दूसरी तरफ मिल्ली, अंग्रेजी की डिक्शनरी उठा करके देखो, सेकुलरिज्म जो है, सेकुलर किसको कहते हैं जो बेदीन हो, जमहूरियत किसको कहते हैं जो लादीनियत का नाम है। तो लादीनी और मिल्ली यानी दीनी इनका जो है इत्तेहाद नहीं हो सकता है। इसी तरीके से उलमा काउंसिल में जो है राफिज़ियों का, बोरियों का, कादियानियों का, वहाबियों का और सुन्नियों का जो है इत्तेहाद नहीं हो सकता है। और जिसने ऐसा इत्तेहाद किया है उसने जो है दूसरे शक्ल में जो है नदवे को जो है दूसरा नाम दिया है, उसने जो है नदवा कायम किया। तो मेरा जो है आपसे जो है सिर्फ यही जो है कहना है कि अहले सुन्नत के मसलक के ऊपर जो है आप हजरात कायम रहें और सुन्नी जो है सुन्नी के साथ जो है मुत्तहिद रहे, सुन्नी को राजदार बनाए, सुन्नी उलमा काउंसिल बने या सुन्नियों की जो है कोई मशवरत कमेटी बने। अल्हम्दुलिल्लाह जश्न मा रोशन व दिले मा शाद। और अगर जो है कोई इस किस्म के इसके खिलाफ जो है अगर कोई रविश चलती है तो आप जो है उससे होशियार रहें। इन्नल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानाती इला अहलिहा। अल्लाह का हुक्म यह है कि अल्लाह की अमानतें जो है उनके अहल के और उनके जो मालिक हैं, उनके जो मुस्तहिक हैं, उनको सौंपो, अपना राजदार गैरों को मत बनाओ। इसी में जो है आपका फायदा है। कुरान करीम ने इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिज़ु बितानतन मिन दूनिकुम ला यअलूनकुम खबाला قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر। اے لوگو اپنے سوا مسلمانوں کے سوا جو ہے سنیوں کے سوا دوسروں کو اپنا رازدار مت بناؤ، ان کے ساتھ مت بیٹھو، ان کے ساتھ جو ہے راز کی باتیں مت کرو، اس لیے کہ وہ تمہارے گھاٹے میں، تمہارے خسارے میں، تمہیں نقصان پہنچانے میں کئی نہیں کریں گے، کوئی قصر نہیں چھوڑیں گے۔ اور ان کی عداوت جو ہے ان کے منہ سے ظاہر ہو چکی اور جو ان کے دل چھپائے ہوئے ہیں وہ بہت بڑا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مسلمانوں کو سمجھ دے اور ہم کو، تم کو، سب کو صحابہ کرام کے اور اہل بیت عزام کے مسلک پر قائم رکھے، جس کی ترجمانی آج مسلک اعلی حضرت کے نام سے ہوتی ہے۔ اس کا نام جو ہے دوسرا جو ہے نام مسلک اعلی حضرت ہے، ورنہ یہ دین جو ہے حقیقتا صحابہ کا دین ہے، رسول اللہ کا دین ہے۔ اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔